दो बच्चा है, दो है या एक, तीन है, दो है, दो बेबी है गाइस, दो बे। वाह। और इधर देखते हैं गाइस और है या नहीं। ये मेरे घर का है गाइस, कबूतर सब है। अरे यार एक अंडा है गाइस, ये कुछ मिला हमको। ये तो अंडा का हुआ कवर, इसका कोई मतलब नहीं इसमें। इधर एक मिला अंडा। हाँ गाइस यहाँ देखिए, कोई अंडा इधर। ओ भाई साहब उधर कबूतर भी है। एक अंडा नाम छुएंगे नहीं इसका। आगे चलते हैं यहाँ। Gracias.